घुमाइए, घुमा के इंजन चेक कर लो। घुमाइए रहना। टाइट हो रहा कि नहीं? पिस्टन खुल रहा कि नहीं नीचे देखा था। कौन घुमाइए ना, खुल रहा पिस्टन, खुला ना पिस्टन, देखो खुला। देखो टाइट हुआ अभी, अभी हाथ घुमाओ। लगाओ, घुमाओ, पिस्टन खुला। देखो टाइट हुआ चैन। हाँ टाइट होगा। तब घुमाने के बाद ये पोजीशन समझ में आएगा भाई। और घुमाइए, और घुमाओ, देखो पिस्टन खुला नीचे से। हाँ पिस्टन हुआ तो खुला। तब तो वही चित्र देखना रहा। उधर वाली देखो ढीली पड़ रही है। मेन वाली पुल्ली घुमावे से ढीली पड़ रही का? उधर वाली भी ढीली हुई गए। हाँ देख ऐसे आवाज आई ना। हाँ हाँ सेम ऐसे आवाज रही। ऐसे आवाज आवत रही ये इधर वाला भी लो ना। सेम ऐसे आवाज रही। आवत रही ना। ऐसे आवाज सेम मार रहा था ना चैन की आवाज है। सेम ऐसे आवाज रही है।